दोस्तों एक्टिवा के अंदर गियर का या इंजन ऑयल का बहुत ध्यान रखना जरूरी है। आते हैं तो बिल में से घसर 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 आवाज आता है, टायर में से आवाज आता है कि घसर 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 आवाज आता है। तो किस चीज का आवाज आता है, तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो आवाज क्यों आता है, देखो इसमें पूरा बेरिंग इसका पूरा सूखा हुआ है, गियर ऑयल था ही नहीं। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, पूरा पीला पड़ गया है, देख रहे हो, गियर ऑयल उसके अंदर था ही नहीं। इसके हिसाब से ये सारे बेरिंग सब पूरा खत्म हो गया है, ये पूरा हिल रहा है, देखो ये पूरा। और इतना सारा आवाज आ रहा था इसमें, बहुत खतरनाक आवाज आ रहा था। ये इसका चक्कर है, चक्कर पूरा सब डैमेज हो गया है। ये चक्कर देखो पूरा डैमेज हो गया है। अब इसके सारे 6 बेरिंग है, इसमें 3 बेरिंग, 1 2 और ये 3 बेरिंग और 1 2 3 बेरिंग इसमें, टोटल इसमें 6 बेरिंग है। 6 बेरिंग इसमें डालना पड़ेगा, तब जाके ये फ्री होगा, क्योंकि इसका व्हील ही इतना जाम हो गया था, बहुत जाम था इसका व्हील।